आज मैं आप लोगों के साथ कुछ डिफरेंट शेयर करूँगी जिसमें इंक्लूडेड है कोरियन स्ट्रीट फूड। सो उसको ट्राई करने के लिए मैं गई कॉर्नी बाइट्स जो कि है लोकेटेड बैरिया फेज़ 4 रावलपिंडी में। इनके मैंने 2 कॉर्न डॉग्स ऑर्डर किए। एक था चीज़ बॉम्ब और दूसरा था फुली लोडेड कॉर्न डॉग। दोनों मुझे ठीक लगे, मतलब जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था वैसे नहीं थे लेकिन बुरे भी नहीं थे। मुझे ठीक लगे, नॉर्मल लगे। इनको मैं रेट करूँगी 8 ऑन 10। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि आप लोगों को कैसे लगे और आप इन्हें कितना रेट करेंगे।